एक गरीब बिल्ली और उसके छोटे छोटे बच्चे बहुत भूखे थे। खाना ढूंढते ढूंढते वे सड़क पर जा रहे थे। तभी उन्होंने कुछ बंदरों को मीठे आम बेचते देखा। बिल्ली के बच्चों ने जिद की, माँ, हमें आम खाने हैं। लेकिन बिल्ली के पास पैसे नहीं थे। उसने प्यार से बंदर से कहा, भैया, बच्चों के लिए थोड़ा सा आम दे दो। पर बंदर ने गुस्से में उन्हें डांटा और भगा दिया। बिल्ली और उसके बच्चे उदास होकर एक पेड़ के नीचे बैठ गए। तभी बिल्ली ने ठान लिया, मैं मेहनत करूंगी और बच्चों के लिए आम लाऊंगी। उसने ईमानदारी से मेहनत का काम किया और थोड़े थोड़े पैसे जोड़े। कुछ ही दिनों में वह फिर आम वाले के पास गई, पैसे दिए और मीठे आम खरीदकर बच्चों के लिए लाई। बिल्ली के बच्चों की आंखों में खुशी थी और दिल में माँ के लिए प्यार। सीख,